जापान भूकंप की दुनिया, जहां आए दिन भूकंप लोगों की जिंदगियां और उनके घर बार तबाह करता है, लेकिन फिर भी जापान इन सब को छोड़ते हुए दिन ब दिन आगे तरक्की करता चला जा रहा है। भूकंप और सुनामी वहां के लोगों की ज़िंदगी का आम हिस्सा बन चुका है। तो आइए 2024 में आए भूकंप के कुछ दृश्यों को हम आपको दिखाते हैं। ये दृश्य आपको विचलित कर सकते हैं। 와,すごいすごい。왔다! 아, 그! 있어요, 너? 아. 뭐야, 그래? Masuk. Anjay, kelem. Woi. Ada, bagus dah. Ada.